الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن عمران بن حسين رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه سأل رجلا فقال يا أبا فلان أما صمت صرر هذا الشهر قال الرجل لا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فإذا أفطرت فصم يومين رواه البخاري صحیح بخاری کی ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے صحابی عمران بن حسین رضی اللہ عنہما اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص سے پوچھا کہ کیا تم نے اس ماہ کے آخری دنوں میں روزہ رکھا ہے اما سمتا سررا ہاد شہر کیا اس مہینے کے آخری دنوں کا روزہ تم نے نہیں رکھا قال رجل لا یا رسول اللہ تو اس نے جواب دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں میں نے اس ماہ یعنی شعبان کا مہینہ مراد کیا ہے شعبان کا مہینہ مراد ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اما سمتا سررا ہاد شہر کیا تم نے اس ماہ یعنی شعبان کہ ماہ کے آخری دنوں کا روزہ رکھا تو اس نے کہا نہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ٹھیک ہے فَإِذَا أَفْطَرْتَ جب رمضان گزر جائے گا کیونکہ یہ رمضان ہی میں پوچھا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا رمضان جب گزر جائے گا عید کی نماز پڑھ لینا فَصُومْ يَوْمَيْنِ تو اس کے بعد جو شوال کا مہینہ ہے اس میں دو دنوں کا روزہ رکھ لینا تو اس کے بعد جو رمضان کے بعد کا جو مہینہ اس میں دو دن روزہ رکھ لینا یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے اس حدیث کے حوالے سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں سب سے پہلی بات یہ کہ اس حدیث کو کوٹ کر کے آج بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس حدیث سے ثبوت ملتا ہے کہ 15 شعبان کا روزہ رکھنا چاہیے اس حدیث سے اس کے علاوہ سنن ابن ماجہ میں اور بہت ساری کتب حدیث میں جو حدیث آئی ہے 15 شعبان کو روزہ رکھنے کی وہ تو سخت ترین ضعیف روایت ہے بلکہ بعض محدثین نے اس کو موضوع من گھڑت کہا ہے اب چونکہ یہ روایت کسی کام کی نہیں ہے تو کچھ لوگوں نے کھینچ تان کے صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں بھی یہ روایت ہے جو میں نے پڑھی ہے بخاری میں بھی مسلم میں اور کئی کتب حدیث میں تو اس حدیث سے یہ مفہوم نکالا کہ 15 شعبان کا روزہ رکھ سکتے ہیں چونکہ اس حدیث میں جو یہ ٹکڑا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پوچھا کہ اما سمت سررا ہاد شہر کیا تم نے اس ماہ یعنی شعبان ماہ شعبان کے آخری دنوں کا روزہ رکھا سرر کا روزہ رکھا تو سرر کا ترجمہ یہ لوگ کیا کرتے ہیں بیچ وسط یعنی ہم نے ترجمہ کیا آپ کے سامنے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں کہ کیا تم نے شعبان کے آخری دنوں کا روزہ رکھا اب یہ لوگ ترجمہ کرتے ہیں کیا تم نے شعبان کے بیچ والے دنوں کا روزہ رکھا یعنی 15 شعبان کا تو کہتے ہیں دیکھیے اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ شعبان کے بیچ میں یعنی 15 شعبان کا روزہ رکھ سکتے ہیں تو اس حوالے سے یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ یہ بات یعنی اس حدیث کو پیش کرتے ہوئے یہ کہنا کہ اس سے 15 شعبان کا ثبوت ملتا ہے یہ میرے ناقص علم کے حد تک 1400 سال کے دور میں کسی بھی محدث نے یہ نہیں کہا کسی بھی عالم نے کسی بھی فقی نے کسی بھی شارح حدیث نے کسی نے بھی نہیں لکھا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ان حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ 15 شعبان کا روزہ رکھنا چاہیے کسی نے نہیں لکھا یہ صحیح بخاری کی روایت ہے صحیح بخاری کی شرح فتح الباری آپ پڑھ ڈالیں کہیں نہیں ملے گا آپ کو صحیح مسلم میں بھی روایت ہے صحیح مسلم کی شرح پڑھ ڈالیں امام نووی کی شرح کہیں نہیں ملے گا کہ 15 شعبان کا روزہ ثابت ہوتا ہے بلکہ آپ دیکھیں کہ روایت کے آخر میں کیا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا تم نے اس ماہ کے آخری دنوں کا روزہ رکھا تو آخر میں آپ کیا فرما رہے ہیں کہ جب رمضان گزر جائے گا تو فصم یومین دو دن کا روزہ رکھنا یعنی یہاں دو دن کے روزے کی بات ہو رہی ہے 15 تاریخ تو دو دن کا نام نہیں ہے یہ تو ایک دن کا روزہ ہے تو آپ دو دن کی بات کر رہے ہیں آپ کھینچ تان کے 15 تاریخ ثابت کر رہے ہیں اس سے تو بہرحال یہ کسی بھی محدث نے نہیں کہا البتہ شارحین حدیث کا اختلاف ہے سرر کو لے کر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ کہا کہ سرر ہاد شہر کہ اس مہینے کے ہم جو ترجمہ کر رہے ہیں وہ یہ کہ اس مہینے کے آخری دنوں کا روزہ رکھا کہ نہیں یہ سرر کا کیا مطلب ہے اس کو لے کے علماء میں اختلاف ہے تین طرح کی باتیں کہی گئی ہیں آئیے اس کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ تینوں میں کیا صحیح ہے تین طرح کی بات کہی گئی ہے میں آخر میں جو تیسری بات کہوں گا وہی صحیح ہے سب سے پہلی بات یہ کہی کہ سرر کا معنی ہوتا ہے شروع کا
तो आप सरसम पूछ रहे हैं कि अमासुम तसररा हादस शहर, इसका मतलब हुआ क्या तुमने इस माह यानी माहे शाबान के शुरू का रोजा रखा। ये एक राय है, ये राय बिल्कुल गलत है क्योंकि इसकी ताईद किसी तरह भी नहीं होती, ना जमहूर की यह राय है, ना लुगत से इसको कोई सहारा मिलता है और ना ही हदीस का सियाक इसका साथ देता है। ये बहुत दूर की बात है, बहुत बईद बात है। ये एक राय। अच्छा, दूसरी राय क्या है बाज़ अहले इल्म की? दूसरी राय ये है कि इससे मुराद शाबान के बीच का रोज़ा है, यानी बीच के दिनों का, 15 शाबान नहीं कि ख़ास एक तारीख पकड़ के, नहीं, जो रवायत के आखिर में है यौमैन यानी 2 दिन, तो कहते हैं ये 2 दिन, ये माह शाबान के बीच के 2 दिन। तो ये कुछ लोगों की राय है कि इससे मुराद क्या है कि शाबान के बीच के दिनों का रोज़ा मुराद है। ये जो दूसरा मफहूम कुछ लोगों ने बयान किया है उसकी वजह ये है कि उन्होंने सही बुखारी की एक हदीस देखी और कहा कि वो हदीस हमको रोक रही है कि इसका मफहूम हम आखिरी शाबान के आखिरी दिन मुराद लें, क्योंकि सही बुखारी की एक हदीस है कि आप सलम फरमाते हैं कि कोई भी शख्स रमज़ान से 1-2 दिन पहले रोज़ा ना रखे। मतलब क्या हुआ कि शाबान के आखिरी दिनों का रोज़ा ना रखे, ये सही बुखारी की रवायत है। तो कुछ लोगों ने कहा भाई सही बुखारी की रवायत में तो मना है कि शाबान के आखिरी दिनों का रोज़ा नहीं रखना है, तो यहाँ ये कैसे हो सकता है? आप ससरम ऐसा कैसे कह सकते हैं कि शाबान के आखिरी दिनों का रोज़ा रखा कि नहीं रहा? नहीं रखा तो चलो बाद में रख लेना, ये तो टकरा गई बात ना। तो कहते हैं चूंकि ये बात टकरा जाएगी इसलिए मुनासिब बात यह है इस हदीस से हमें मुराद लें कि शाबान के बीच का मुराद है, यानी वस्ते शाबान मुराद है, शाबान के बीच के दिनों का रोज़ा मुराद है। और इसी चक्कर में बाज़ रवात से बड़ा अजीब वहम हुआ है। एक रावी ने यहाँ तक कह दिया हदीस को रिवायत करते हुए कि सुनता मिन सुरत हादस शहर, सुर्रा कह दिया, सरर को सुर्रा बना दिया, सुर्रा का मतलब बीच। ये सही मुस्लिम में है, ये सही मुस्लिम की रिवायत में क्या है कि आप सुसम के सवाल को इस तरह बना दिया, सवाल ये था सही बुखारी में क्या है अमा सुनता सरर हादस शहर, वो सही मुस्लिम में क्या बन गया रावी से अमा सुनता सुरत हादस शहर, कि क्या तुमने इस माह के यानी शाबान के बीच के दिनों का रोज़ा रखा कि नहीं रखा, ये रावी से बन गया गलती। ये गलती है, ये हाफिज़ इब्न हजर ने फतुल बारी में उन्होंने कहा है कि ये रावी की गलती है, इमाम अहमद और कई मुहद्दिसीन ने कई तुर्क से उसको रवायत किया, कहीं भी सुरा नहीं है, ये रावी की गलती है। इस तरह की गलती सही बुखारी की इस रवायत में भी हुई है। आप सबसे पूछ रहे हैं कि अमा सुनता सरर हादस शहर, तो उसके एक रावी क्या कहता आगे, अजुन हो यानी रमज़ान, मुझे लगता है कि अल्लाह के नबी ने रमज़ान के बारे में कहा, क्या तुमने इस महीने का रोज़ा नहीं रखा? तो इब्न हजर ने अहले इल्म का कौल नकल किया फतुल बारी में कि ये वहम है रावी का, आप रमज़ान के बारे में नहीं पूछ सकते कि तुमने रमज़ान का रोज़ा रखा कि नहीं, वो तो फर्जी है, आप शाबान के बारे में पूछ रहे हैं और बाज़ रवायतों में शाबान का नाम वाज़ेह तौर पर आया हुआ है। तो ऐसे रावियों से गलती हो जाती है कभी कभी, एकाद लफ्ज के बयान में कोई रावी मासूम नहीं होता। तो चूंकि कुछ अहले इल्म ने यह समझ लिया कि इससे मुराद शाबान के बीच के दिनों का रोज़ा हो सकता है, तो उस मफहूम की बुनियाद पर एक रावी से चूक भी होगी, उसने सरर को सुरा बना दिया। तो बहरहाल एक दूसरी राय है, क्या राय है कि इस हदीस में मुराद ये है शाबान के बीच के दिनों का रोज़ा मुराद है, और इसलिए मुराद लिया क्योंकि वो हदीस टकरा जाएगी सही बुखारी की। ये एक दूसरी राय, ये राय भी सही नहीं है क्योंकि इसकी भी लुगत से कोई ताईद नहीं होती, जमहूर अहले इल्म इसके ख़िलाफ़ हैं, रिवायत का सियाक इसका साथ नहीं देता, ये बात भी गलत है। तीसरी राय और यही सबसे बेहतरीन है, वो क्या कि इससे मुराद महीने के आखिरी दिनों का रोज़ा है, शाबान के आखिरी लास्ट दिनों का रोज़ा मुराद है, और यही मफहूम जमहूर अहले इल्म का, हाफिज़ इब्न हजर ने फतुल बारी में लिखा कि जमहूर अहले इल्म, अक्सर अहले इल्म ने यही कहा कि यही मुराद है कि शाबान के आखिरी दिन मुराद हैं। ये पहली बात कि यही अक्सर लोगों ने कहा है, और दूसरी बात यह कि लुगत से भी इसकी ताईद होती है। यहाँ पे 3 चीज़ें आप जहन में रखें। पहली बात तो कि जमहूर अहले इल्म ने, यानी बहुत सारे अहले इल्म ने, अक्सर अहले इल्म ने यही कहा कि ये शाबान के आखिरी दिनों का रोज़ा मुराद है, और दूसरी बात यह कि लुगत से भी इसकी ताईद होती है क्योंकि सरर का माना क्या होता है, खुफिया यानी छुपा हुआ, तो कहते हैं सरर ये इस्तिसरार से है, इसका माना छुपा होना, महीने के आखिरी दिनों में चांद छुप जाता है, चांद दिखता नहीं है और फिर अगला महीना होता तो फिर नए सिरे से निकलता है चांद, तो कहते हैं सरर शहर जो कहा उससे मुराद महीने का वो दिन जिसमें चांद छुप जाता है। तो अब लुगत के एतबार से देखें तो इसका इतलाक महीने के आखिरी दिनों ही पर होगा, पहले नहीं हो सकता, ये दूसरी वजह है कि ये बात मजबूत होती है कि महीने के आखिरी दिन मुराद है। तीसरी बात यह कि रिवायत का सियाक भी यह कहता है कि शाबान के शुरू अय्याम मुराद नहीं हो सकते, शाबान के शुरू दिन मुराद नहीं हो सकते, बीच के दिन मुराद नहीं हो सकते, आखिरी दिन ही मुराद होगा। क्यों?
पूरी रवायत पर आप नज़र डालें, पूरी रवायत को मजमू एतबार से देखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पूछा क्या तुमने इस महीने का यानी शाबान का रोज़ा रखा, तो जब सहाबी ने कहा नहीं नहीं रखा, तो आप क्या फरमा रहे हैं कि फ़ैज़ा अफ्तर था, ठीक है रमज़ान के बाद रख लेना। इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये कि सवाल में जिन दिनों को मुराद लिया जा रहा वो दिन शाबान के शुरू का दिन नहीं हो सकता, क्योंकि शाबान के शुरू का दिन होता और आप ये पूछ रहे होते कि रोज़ा रखा कि नहीं एक दो तारीख का, तो आप ये नहीं कहते कि ईद रमज़ान बाद रख लेना, आप कहते रख लो। आप उसको इतना दूर क्यों ले जाते कि तुम ईद बाद रख लेना, आप फौरन कहते अगर एक दो दिन की बात होती, एक दो शाबान की बात होती तो आप यही कहते ना, अभी पूरा महीना पड़ा है, पहली तारीख को दूसरी तारीख को तुमने रोज़ा नहीं रखा तो रख लो, अभी रख लो पूरा महीना पड़ा हुआ। लेकिन आप कह रहे नहीं वो ईद बाद रखना, इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये कि शाबान के शुरू अय्याम मुरादी नहीं हो सकते। ये सियाक बताता है कि ये पहली राय जो है वो गलत है। अच्छा, जो दूसरी राय है कि शाबान के जो बीच के दिन है वो मुराद है, इसको भी रिवायत का हदीस का सियाक गलत करार देता है, क्योंकि अगर हम बीच का मान लें 13 14 15 जो भी मान लें, तो फिर अगर ये मुराद भी ले लें तो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहना चाहिए था कि ठीक है तुमने रोज़े नहीं रखे माहे शाबान के बीच के दिनों का, तो अभी रख लो, 15 दिन है भी, 14 दिन है, 10 दिन है या एक हफ्ता है। आप ये क्यों कर रहे हैं कि रमज़ान के बाद शवाल के बाद रख लेना, इसका मतलब ये कि उसके सामने ऑप्शन नहीं है, दिन उसके सामने बचे नहीं है। तो ये रवायत का जो सियाक है ना ये भी बता रहा है कि ये शाबान के आखिरी दिन मुराद है। तो ये जो आखिरी राय है अहले इल्म की, जमहूर की राय है कि आप सब ने जो ये पूछा कि अमा सुमत सरर हाद शहर, तो इससे मुराद ये है कि क्या तुमने इस माह यानी शाबान के महीने के आखिरी दिनों का रोज़ा रखा कि नहीं। अच्छा, ये हदीस मैंने सही बुखारी से पढ़ी है, और सही बुखारी में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इस हदीस को जिस चैप्टर में लाया है, वो चैप्टर बाप का उनवान क्या है कि महीने के आखिरी दिनों में रोज़ा रखना, तो गोया कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह भी इस हदीस का माना ये ले रहे हैं कि महीने के आखिरी दिनों का रोज़ा रखना, न कि महीने के शुरू का या बीच के दिन का। तो इमाम बुखारी जो सही बुखारी में इस रवायत को दर्ज फरमा रहे हैं वो भी महीने के आखिरी दिनों को मुराद रहे हैं। अच्छा, एक बात रहेगी उसको पेश करके मैं आपसे रुख्सत होता हूँ, वो ये कि जिन लोगों ने बीच के दिन मुराद लिए हैं उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि अगर हम बीच का दिन ना मुराद लें आखिरी दिन मुराद लें यानी शाबान के आखिरी दिनों को मुराद लें, तो ये मुराद टकरा जाएगी उस हदीस से जिस हदीस में आपसे सबने ये कहा है कि रमज़ान से पहले एक दो दिन पहले रोज़ा न रखो। तो असल में ये उस रवायत को मुकम्मल नहीं देख रहे हैं। वो मुकम्मल रवायत क्या, मुकम्मल रवायत ये है कि रमज़ान से एक दो दिन पहले रोज़ा न रखो, इल्ला ये कि इल्ला मन कान यसूम सौम फल यसूम दालिक लियौम, वहाँ एक्सेप्शन है। लेकिन अगर कोई शख्स बराबर रोज़ा रखते आ रहा है तो वो अपना रोज़ा कंटिन्यू करे, वह एक्सेप्शन है, वो सबके लिए नहीं है। यकीनन ये मना किया गया कि रमज़ान के एक दो दिन पहले रोज़ा नहीं रखना है, लेकिन एक्सेप्शन है, वहाँ पे इस्तिस्ना है, उन लोगों को गुंजाइश दी गई कि जो हमेशा से रखते आ रहे हैं उनको कहा गया कि वो अपना मामूल जारी रखें, वो कंटिन्यू कर सकते हैं, अपना रोज़ा रख सकते हैं, बाकी लोग जिनका आम मामूल नहीं वो रोज़ा ना रखें। तो इस शख्स को सही बुखारी की रवायत में है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस शख्स से ये पूछा कि अमा सुमत सरर हादा शहर, ये सवाल बताता है कि इनका ये मामूल था कि वो शाबान के आखिरी दिनों का रोज़ा रखते थे, महीने के आखिरी दिनों का रोज़ा रखते थे। तो चूंकि उनके बारे में आप सबको पता चला कि उन्होंने नहीं रखा, क्यों नहीं रखा, क्योंकि जाहिर है कि अल्लाह के नबी ने मना फरमा दिया था कि रमज़ान से एक दो दिन पहले रोज़ा ना रखें, तो जब उन्होंने इस फरमान को सुनकर रोज़ा नहीं रखा तो उनको बुलाया अल्लाह के नबी ने, पूछा कि तुमने नहीं रखा शाबान के आखिरी दिनों का रोज़ा, कहा नहीं रखा, कहा ठीक है तुम बाद में रख लेना। यानी आप सब ने जो एक्सेप्शन दिया ना हदीस में कि जो शख्स बराबर रोज़ा रखता आ रहा वो रखता रहे, बाकी आम लोग नहीं रख सकते, तो चूंकि इन्होंने उस हदीस को सुनकर अपने ऊपर फिट कर लिया तो इनको अलग से बुलाया और कहा कि तुमने भी नहीं रखा, तुम तो बराबर रखते आ रहे थे, तो कहा ठीक है तुम इसको बाद में पूरा कर लेना, तुम्हारे लिए ऐसी कोई पाबंदी नहीं है, ये आम लोगों के लिए। तो मेरे भाइयों ये सही बुखारी की हदीस थी, उसका सही मफहूम था जो मैंने आपके सामने रखा। इस हदीस से हमारे बाज़ भाई ये मुराद लेते हैं कि 15 शाबान का रोज़ा रखेंगे, तो जो इस हदीस से इस्तलाल करते हैं वो इस्तलाल सही नहीं है। इस हदीस में दूर दूर तक ऐसी कोई बात नहीं है कि निसफे शाबान यानी 15 शाबान का रोज़ा रखना है, बल्कि शाबान के आखिरी दिनों का रोज़ा रखने की बात है। अल्लाह से दुआ कि अल्लाह ताला हम सबको सही हदीस पढ़ने समझने उसके मुताबिक अमल की तौफीक दे। आमीन या रब्बुल आलमीन।